There are many ahadith which tell us about the importance of time. Like Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, there are two blessings in which people are cheated, health and leisure time. Farig waqt ka hum sahi istemal nahi karte aur apni jab sehat hoti hai uska sahi istemal nahi karte. Ek aur hadith se hame pata kya chalta hai, grab five things before five other. Your youth before your old age. Your health before your illness. Your wealth before your poverty. Your leisure time before your work. And your life before your death. Every minute you have a choice. Ya sahi kar le ya galat kar le. It's up to you. Aur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne kis cheez ki dua di thi? Oh Allah, bless my nation's early rising. Ye bhi ek novelty hai. It reminds me of a story I read once. There was a fisherman. When he was on the seashore, so he got hold of a packet of stones, rocks. It was pre-dawn. Subah hone se pehle ka waqt andhera tha. First he thought, let me wait for it. But then he thought, who should wait? Itna time to nahi hai. What he did was, he was pulling out those stones and he was throwing them in the water. Pulling out stone, throwing it into water. Aur utni der mein roshni hogi, jab roshni hui to uske haath mein aakhri stone reh gaya tha. And when he saw, it was one of the precious stones. Ek keemti patthar tha. To usne kya kiya, apni jaldbazi mein, wo jitne keemti patthar the, wo sab paani mein phenk diye. To hamara bhi waqt ke saath aisa hi haal hota hai, that every moment we can cash and invest it properly. Hum kuch se bahut acha kaam kar sakte hain. लेकिन हम उसी टाइम में कुछ ऐसी चीज कर जाते हैं जैसे जाया करना बाद में पछताते हैं. The rest of my session is going to be on the principles of how to manage our time. क्योंकि मुझे पता है कि इस वक्त तक सब लोग बहुत दुखी हो चुके हैं और बहुत desperate हो चुके होते हैं. Let's do something practical. How many of you know about this principle of the corporate world 80-20? And this is the principle which is used in management sciences. जैसे हम किसी भी organisation को जब बाहर से देखते हैं ना, हम बड़े impressed होते हैं. हम कहते हैं, माशाल्लाह, बड़ा मज़ा यहाँ पे, कितने लोग काम कर रहे हैं. अच्छा, and then we want to be part of that organisation. अच्छा, अब क्या होता है जब हम उस organisation का part बनते हैं, तो हम फिर अपनी किसी cousin को phone करके कहते हैं, सुनो बाहर से था, अंदर कुछ नहीं है. क्यों कहते हैं ये? कभी सोचा आपने? And people keep moving from one organization to another and keep saying that. होता ये हर organization में there are only 20% people who are extremely efficient. और वो कहती है अगर 20% लोग efficient हैं आपको 80% result मिल जाएगा. हम कहते हैं चार लोग यहाँ काम करते हैं बाकी तो सब निकम्मे हैं. बात ही अल्लाह ने सिस्टम ऐसा बनाया है अगर सारे लीडर बन जाएं वो झगड़ा होगा. तो अल्लाह ताला ने फॉलोअर्स ज्यादा रखे हैं, लीडरशिप रोल वाले लोग कम रखे हैं. लेट्स अप्लाई दिस प्रिंसिपल ऑन टाइम मैनेजमेंट. आपके पास वही 24 आवर्स हैं, आपने पिक करना है द राइट 20% जो आपने उस दिन में करना है. सबसे पहले ये काम मैंने जरूर करना है, दिस इज माई प्रायोरिटी. और जब आप वो 20% काम करेंगे यू विल गेट 80% रिजल्ट्स. Many a time when people tell me, आप पता नहीं कैसे इतना काम कर लेती हैं. If you ask me, मुझे लगता है जितना मैं कर सकती हूँ मैं उतना नहीं करती. तो ये ना सोचा करें कि टाइम मैनेजमेंट का मतलब है कि हम अपने आप को पागल कर दें. टाइम मैनेजमेंट का मतलब ये होता है यू इन्वेस्ट इन राइट प्लेस. एंड द मोमेंट यू इन्वेस्ट इन राइट प्लेस यू गेट 80% रिजल्ट्स. Because otherwise we are all humans. निस्यान से हैं इंसान, निस्यान, भूलने वाली चीज. बार बार भूलते हैं, बार बार गलतियां करते हैं, ब्लंडर्स करते हैं. कोई हमने से परफेक्ट नहीं है. अच्छा, इसके लिए there are two important terms. You have to understand that. Urgent and important. Urgent क्या है? Which has a deadline, which you have to do immediately, फौरन करने वाला काम. And important क्या है? Something which has an impact on your life, on your profession. अगर आपने वो ना किया तो आपकी जिंदगी अपसाइड डाउन हो सकती है. लेकिन हो सकता है कि कोई काम बहुत अहम हो लेकिन वो फौरन करने वाला ना हो, अर्जेंट ना हो.
और हो सकता है कोई काम अर्जेंट हो लेकिन वो अहम ना हो, फौरन करने वाला हो लेकिन अहम ना हो. इसी पे बेस करके आपने वो फोर क्वाड्रेंट्स पढ़े, पढ़नी है ना आपने. आज हम थोड़ी सी उसकी एप्लीकेशन देखेंगे. लेट्स सी हाउ विल वी मैनेज आवर टाइम एट जॉब. और उसके लिए मैं आपको इंशाल्लाह 7 स्टेप्स बताऊंगी थ्रू विच यू गेन कंट्रोल ऑफ योर वर्क. इन्हीं क्वाड्रेंट्स को भी हम यूज करेंगे, 80-20 प्रिंसिपल को भी यूज करेंगे, इंपॉर्टेंट अर्जेंट को भी यूज करेंगे. उससे पहले हम याद रखेंगे कि वी हैव टू हैव सिंसियरिटी, अखलास, अमले सोले. कुरान से हम सारे प्रिंसिपल्स अपने उठाएंगे और उसके साथ साथ हक और सबर के साथ एग्जर्टिंग द राइट प्रेशर इन आवर एनवायरमेंट. सबसे पहले हम देखते हैं व्हाट आर आवर ग्रेटेस्ट टाइम प्रॉब्लम्स. लेट्स सी कि क्या क्या हमारे पास बिग प्रॉब्लम्स होती हैं. नो मैटर हाउ हार्ड यू ट्राई यू कांट गेट एवरीथिंग डन. मैं इतनी कोशिश करती हूँ लेकिन सारे काम खत्म नहीं होते. यू आर नेवर एबल टू कम्प्लीट वन जॉब बिफोर यू आर इंटरप्टेड बाई अनदर. एक काम खत्म नहीं होता, दूसरा आ जाता है. ये प्रोफेशनल लाइफ में बहुत होता है कि आपको एक काम दिया, बड़ा पंप किया, आप बड़े फोकस होके उसके ऊपर काम करने लगे, थोड़ी देर बाद कोई और आएगा, इसको छोड़ो ये कर लो पहले. यू टेक टू लॉन्ग टू मेक डिसीजंस. आपको डिसीजन मेकिंग नहीं समझ आती. टू मेनी एडेड ड्यूटीज व्हेन शॉर्टेज ऑफ स्टाफ. यू प्रोक्रेस्टिनेट. आपको भी सुस्ती कर जाते हैं. आप कहते हैं बस आज दिल ही नहीं चाह रहा, आजकल बस मेरा बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा. टू मेनी मीटिंग्स. यू हैव ट्रबल सेइंग नो. फोन इज अ टाइम ट्रैप. यानी हमें हर क्लास के बाद व्हाट्सएप जरूर चेक कर लेना चाहिए. या वही बात, सोशल मीडिया पे हम कितना टाइम स्पेंड करते हैं. डाइवर्टेड टू लेस इंपॉर्टेंट. इफ यू आर हैविंग प्रॉब्लम्स इन योर प्रोफेशनल लाइफ विथ मैनेजिंग दिस टाइम विथ द स्ट्रेस यू हैव, तो पहला काम आपको जो करना है अपने टाइम वेस्टर्स पे नजर रखनी है. कुछ टाइम वेस्टर्स हमारे डोमेस्टिक नेचर के होते हैं, कुछ टाइम वेस्टर्स हमारे प्रोफेशनल नेचर के होते हैं. नाउ इस टाइम पे योर एप्रीहेंशन इज रमजान आ रहा है एंड आई हैव टू बी गियर्ड अप फॉर दैट. मैंने सुबह उठना है, मैंने सहरी भी बनानी है, मैंने स्कूल भी आना है, मैंने बच्चों को भी पढ़ाना है, मेरी कुछ क्लासेस में स्टूडेंट्स की एग्जाम्स है, उनकी प्रिपरेशन भी करानी है और आई गेट सो ड्रेन. मैंने अपना कुरान भी पढ़ना है, मैंने उसके साथ अपनी फैमिली को भी टाइम देना है. अफ्तारी पे तो मेरे घर वाले मुझे मार देंगे अगर मैंने पकौड़े और चटनियां ना रखी. एंड देन आई वॉन्ट टू गो फॉर तरावी. मेरा दिल चाहता है ना कि कुरान भी सुनूं, मतलब मेरे अपने टारगेट्स तो पीछे रह जाएंगे. एंड सिमिलरली इफ आई एम सो ड्रेन, मुझे इतनी नींद आती है, मेरी इतनी हालत खराब हो जाती है, मैं स्टूडेंट्स को कैसे पढ़ाऊंगी. अभी से सबसे इंपॉर्टेंट काम जो आपको करना है, यू हैव टू स्टार्ट वर्किंग ऑन योर टाइम वेस्टर्स. सो यू आइडेंटिफाई योर सेल्फ, कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं विच आर नॉट अर्जेंट एंड नॉट इम्पॉर्टेंट. आई कैन लीव देम लाइक गोइंग एंड बाइंग न्यू क्लोथ्स इज नॉट इम्पॉर्टेंट एंड नॉट अर्जेंट. अगर मेरे पास बहुत सारे कपड़े हैं, ईद के लिए मैं एक जोड़ा अभी से सिलवा लूं, बच्चों के लिए घर में जो शॉपिंग करनी अभी से कर लूं. इफ आई फील माई टाइम वेस्टर वुड बी बाइंग गिफ्ट फॉर मैनी पीपल, मैं यही स्टॉल से इस दफा ले लू. मैं सिर्फ सबको रमजान में खजूरें भेज दू. यानी यू हैव टू आइडेंटिफाई किन किन चीजों से मेरा टाइम वेस्ट होगा और मैंने वो काम नहीं करने हैं. How will you identify you are procrastinating? आपको कैसे पता चलेगा कि आप टाइम वेस्टर में हैं? थोड़े से उसके इंडिकेशंस देखते हैं. सबसे पहली बात तो ये कि आपके सारे अर्जेंट या इंपॉर्टेंट काम स्क्वीज हो जाएंगे, उनके लिए आपको टाइम नहीं मिल रहा होगा. आपकी डेडलाइन है, आपका बॉस आपको कह रहा है ये काम करो, आप कह रहे हैं मुझे टाइम नहीं मिल रहा. तो टाइम आपका कहां जा रहा है? फौरन देखें किसी टाइम वेस्टर में जा रहा है. यू विल बिकम इरेस्पॉन्सिबल, पीपल विल टेल यू दैट. आपको किसी ने कहा प्लानर बना के लाना, आप अगले दिन आप कहते हैं मैंने प्लानर नहीं बनाया, आई कुडंट मेक इट, मेरे पास टाइम नहीं था. आपको किसी ने कहा कि फलां मटेरियल लेके आना है सबके लिए, आप वो तैयार करके नहीं लाए, आपने कहा कि मैं नहीं ला सकी. आपने अपने स्टूडेंट्स को कुछ पढ़ाना था, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज देनी थी, आप सुबह आए आपको याद आया उफ मैंने तो ये पढ़ना था. तो फौरन आपने कैलकुलेट करना है कौन सा टाइम वेस्टर है जिसमें मैं पड़ी हुई हूं.
because I'm becoming irresponsible. मुझे खुद एहसास हो रहा है कि मेरे अंदर इरिस्पॉन्सिबिलिटी आ रही है. दूसरा, यू आर फायर्ड फ्रॉम वर्क. आपसे वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली जाती है, किसी और को दे दी जाती है, उस वक्त भी आपने जरूर सोचना है कि अगर अल्लाह सुबहाना ताला ने मुझसे ये काम ले लिया, आई वॉज इरिस्पॉन्सिबल इन दैट. मैंने कहीं प्रोक्रेस्टिनेट किया है जो मुझे ये काम नहीं मिला. मैंने जरूर कोई ऐसी चीज की है जिसकी वजह से ये काम मुझसे ले लिया गया. तीसरा, यू बिकम डिपेंडेंट ऑन अदर्स. तुम अपना प्लानर दे दो, मेरी क्लास में पढ़ाना है, प्लीज प्लीज पेन दे दो, प्लीज ये दे दो, प्लीज वो दे दो. एक तो होता है कि यू नो समबडी इज मोर एक्सपीरियंस देन यू, तो आप उससे हेल्प लेते हैं, दैट इज समथिंग डिफरेंट. लेकिन आपको खुद पता चल जाता है कि मैं यहां पे क्या गलत काम कर रही थी. और इसीलिए हम देखते हैं कि वी हैव 1440 मिनट्स पर डे. लेकिन हमारी प्रॉब्लम इस वक्त ये है, सबसे बड़ा टाइम वेस्टर हमारी लाइफ में आ चुका हुआ है जस्ट सिटिंग विद योर फोन एंड विद योर लैपटॉप. करने हम कोई काम बैठे थे लेकिन हम फजूल में उसके ऊपर एक चीज देख रहे हैं, फिर दूसरी चीज देख रहे हैं, फिर हम समझते हैं कि हमारे ईमान में बहुत इजाफा होगा जब हम वो वाला लिंक 1000 लोगों को भेजें विदाउट चेकिंग द ऑथेंटिसिटी, विदाउट आस्किंग कि वहां पे ये चीज भेजनी भी चाहिए कि नहीं भेजनी चाहिए. दुनिया जहान की चीजों के बारे में हम बहुत बड़े पक्के मुफ्ती हैं और इतना बड़ा टाइम वेस्टर हमारे लिए है, बाकी लोगों के लिए है. सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज आपने जो करनी है इसी में, मैं कुछ टाइम टेस्टेड टूल्स बताऊंगी जिनको आपने यूज करना है. और ये चीजें आप अभी से शाबान के महीने से यूज करना शुरू करेंगे सो दैट यू जंप स्टार्ट योर डे. यू हैव टू अवॉइड स्लो स्टार्ट सिंड्रोम. संडे को फेसबुक स्टेटस अपडेट किया, आई हेट मंडे. फिर उसके बाद रात को 3 लोगों को मैसेज किया, आज मेरा जाने को दिल नहीं चाह रहा. और उसके साथ ही जब आप सुबह आ रहे हैं, आपका बैग नहीं उठाया जा रहा, दर्दें हो रही हैं, और मंडे को अगर आपका ये हाल है तो आप सोचें थ्रू आउट द वीक क्या हाल होगा. और अगर आपका शाबान भी ये हाल है एंड व्हेन द रूटीन इज गोइंग टू बी सो मच डिफरेंट इन रमजान, उस वक्त आपका क्या हाल होगा. यू अंडरस्टैंड द पॉइंट कि आपको फर्स्ट ऑफ ऑल अपने आपको जब आपने टाइम वेस्टेज से बचाया, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज है, आपने स्लो स्टार्ट सिंड्रोम से अपने आपको बचाना है. उसमें आप क्या क्या कर सकते हैं, अभी से काम करना शुरू करेंगे. मेक योर द टाइम व्हेन यू आर कम्यूटिंग वेरी प्रोडक्टिव. आने वाला टाइम आप प्रोडक्टिव बनाएंगे कैसे, तस्बीहात, अपना जिक्र, कुरान उस वक्त पढ़ें, कोई चीज याद करनी है वो करें, कोई आपकी किताब ऐसी है जो आपको लगता है कि मैं रास्ते में उसको पढ़ सकती हूँ, देख सकती हूँ. अपनी अगर पर्सनल कार में आ रहे हैं, स्पेशली इफ योर अदर फैमिली मेंबर और somebody एल्स इज ड्राइविंग यू, तो रास्ते में अपनी कोई चीज फिक्स कर ली. प्लानर्स अपने बना लिए, रास्ते में सोच लिया मैंने आज के दिन में ये 5 इंपॉर्टेंट काम करने हैं, और जब आप रेड लाइट पे रुके तो आपने आराम से उनको जॉट डाउन भी कर लिया, लिख लिया कि मैंने ये काम करने हैं. गेट टू वर्क ऑन टाइम, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है. जितनी जल्दी आप आते हैं, द रिसर्च सेज यू इंक्रीज योर प्रोडक्टिविटी, यू कीप अप विद द वर्क लोड, यू ऑल्सो आर एबल टू मैनेज योर क्राइसिस वेल. जो लोग लेट आते हैं या बिल्कुल जैसे 8 बजे स्कूल शुरू हुआ और 8:01 पर उन्होंने कदम रखा, या 8 बजे भी उनकी कार पार्क हो रही है, सो उनकी टाइम मैनेजमेंट उसी वक्त से खराब हो जाएगी. स्लो स्टार्ट सिंड्रोम आपका ये होता है कि हर चीज लेजी स्टाइल से आपकी हो रही है. यू नीड टू हैव अ पर्सनल वर्क कैलेंडर. होता है, स्कूल्स में दिया भी जाता है, बट वी डोंट यूज देम. हम कहते हैं नहीं, दे देते हैं, पहले इस पे भी लिखो, यही काम मैं करती रहूं. बहुत पेपर वर्क होता है अभी, बहुत पेपर वर्क होता है. यू गेट ऑन ट्रैक विथ टू डू लिस्ट. टू डू लिस्ट होती है, ये आपका क्लटर कम करती है जो दिमाग में होते हैं ना हमारे ख्यालात हर वक्त, और इसी तरह आपको विजिबिलिटी देती है, आपकी मेमोरी को इम्प्रूव करती है, आपके फोकस को ठीक करती है. सो आप देखिए, रमजान में आप बहुत बिजी होंगे, ऑक्यूपाइड होंगे, अभी से आप ये चीजें अपनी यूज करनी शुरू करें. डेली प्लानर्स आपने बनाने हैं. कंट्रोल टाइम विद डेली प्लानर शीट. इससे क्या होगा, आप अननेसेसरी चीजों को फौरन कट आउट करना शुरू कर देंगे. व्हाट यू डू इज यू सेट अप ऑन एवरी डे फाइल सॉर्टर.
इस महीने में जो आपको रमजान के लिए चीजें चाहिए हैं, अपने स्कूल के लिए, प्रोफेशनल टास्क के लिए, सब चीजों को सामने कर लें। जो रमजान में आपने दुआएं पढ़नी है, आदत डाल लें कि मैंने आते हुए रास्ते में पढ़ लेनी है। टू डू लिस्ट अभी से बनानी शुरू कर दें, आप देखेंगे रमजान तक आपको इतनी आदत पड़ जाएगी, आप जल्दी जल्दी सारे काम करना शुरू कर देंगे और आपको इसके लिए बहुत से प्लानर्स मिल जाते हैं। ये 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल बुक में ये प्लानर दिया हुआ है, यू कैन यूज दैट, यू कैन गूगल फॉर इट, इट्स एन एक्सीलेंट प्लानर, जहां पे आप पहले गोल्स लिखते हैं, उससे पहले लिखते हैं व्हाई आई वांट टू डू दिस वर्क, आप गोल्स लिखते हैं, फिर आप उसको डेज में लिखते हैं और उसके बाद आप उसको हर डे के टाइम पे लिखते हैं। इसमें सबसे पहले अपने प्लानर्स पे अपने बच्चों की, अपनी फैमिली की सारी एक्टिविटीज डाला करें। तो आपको रमजान में जो आपको लगता है कि आपके घर वाले एतराज करेंगे, आपको अपने स्टूडेंट्स के लिए काम करना है, इस तरह प्लानर्स बना लें, हर बच्चे के लिए बना लें, स्टूडेंट्स को अपने सिखा दें ये प्लानर्स कि आपने मंडे को ये पढ़ना है, इस टाइम पे ये करना है, इस टाइम पे ऐसे ये देखना है, अपने लिए बना लें, इट विल मेक योर लाइफ ईजी। आप इवन अपने सहरी अफ्तारी के उनके अंदर सारी चीजें फिल कर लें, आज हम ये पकाएंगे, कल ये बनाएंगे, ताकि जाते जाते रास्ते में से अगर आपको ग्रोसरी करनी हो कर लें, पहले ग्रोसरी कर लें। टू डू लिस्ट आपकी होगी तो आप अपने स्टूडेंट्स के लिए पहले से सोच के आएंगे कि मैंने ये काम करने, आपका मेंटल क्लटर जो है वो बहुत कम होना शुरू हो जाएगा।